यह मुर्गी रोज उस पेड़ से कुछ अमरूद और पत्ते तोड़कर ले जाती थी। जब तोता गिरे हुए अमरूद देखता तो उसे समझ नहीं आता कि आखिर ये अमरूद कौन चुरा रहा है। फिर एक दिन तोते ने अपने घर के पीछे छिपकर पेड़ पर नजर रखना शुरू किया। मुर्गी हमेशा की तरह आई और अमरूद तोड़ कर ले जाने लगी। तोता धीरे धीरे उसके पीछे गया। वहाँ जाकर देखा तो पता चला कि मुर्गी माँ बनने वाली है। वह एक बड़ा सा घोंसला बना रही थी और अपने आने वाले बच्चों के लिए अमरूद जमा कर रही थी। यह देखकर तोता चुपचाप वापस चला गया। लेकिन अचानक मौसम खराब हो गया। तेज बारिश शुरू हो गई। तोता तुरंत एक रिक्शा लेकर फिर से मुर्गी के पास पहुंचा और उसे रिक्शे में बैठाकर वहां से ले आया। लेकिन रिक्शे पर ही मुर्गी को प्रसव पीड़ा शुरू हो गई। वहीं उसने अंडे दिए। अंडों से नन्हे नन्हे बच्चे निकल आए। तोते ने अपने पंखों से सब बच्चों को ढक लिया ताकि वे बारिश से भीग न जाएं। बारिश रुकी तो मुर्गी बहुत खुश हुई। तोते से बोली, धन्यवाद मेरे दोस्त, ने हमारी जान बचाई। आखिर में दोनों ने मिलकर कहा, दोस्तों आपको यह कहानी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।